कदम रखा, टांगे काट के फेंक दूंगा। फेंक दीजिए। टांगे काटकर फेंक देंगे तो हाथ के बल जाऊंगी, हाथ काटकर फेंक देंगे तो सर के बल जाऊंगी। बहन तो परसों देखी थी मैंने इसे चौराहे पे, लालटेन लटका के खड़ी थी, जोर से आवाज लगा रही थी, 1 घंटे में 200, 1 घंटे में 200, 1 घंटे में 200। भैंचोद कौन सा व्यापार फैला रही है। अच्छा, आपने बोला नहीं मैं कैसी लग रही हूँ? तुम हाँ, एकदम तू अर्धनारी है जो ना तो लेती है ना देती है। मैं कमजोर औरत, ये मेरी कहानी, मैं कमजोर। इस भोसड़ी वाले को उर्दू मुल्क की खुजली बढ़ गई, इसे 3-4 गधे बुलाने पड़ेंगे। अब कौन शांत करेगा। अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसे एक प्यार की थपकी दे दो।